नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल डॉक्टर निधि's होम्यो केयर में एक बार फिर से। मैं हूं डॉक्टर निधि और आज मैं आप लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम, जिसे हम इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं, की होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाली हूं। तो जी हाँ, चलिए आइए शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। इससे मुझे आसानी होती है और प्रोत्साहन मिलती है कि मैं और भी मेडिसिन की जानकारी आप सब तक पहुंचा सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सर्दी, खांसी, जुकाम एक कॉमन प्रॉब्लम है। आए दिन इसके पेशेंट्स हमारे क्लिनिक में आते रहते हैं और अब तो सर्दियों की शुरुआत भी हो चुकी है, तो इस मौसम में ऐसे पेशेंट्स ज्यादा क्लिनिक पर आते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि सर्दी, खांसी, जुकाम आखिर होता क्यों है, क्या कारण है इसके। चलिए बताती हूँ। जी हाँ, ये एक वायरल बीमारी है। ये वायरस के कारण होता है और ये संक्रामक भी होता है, यानी ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है। इसे हम ड्रॉपलेट्स डिजीज भी कहते हैं क्योंकि ये खांसने और छींकने से फैलता है। तो खांसने और छींकने से कैसे ये फैलता है, आइए बताती हूँ। तो खांसने और छींकने के दौरान हमारे मुंह से और नाक से पानी और लार का मिश्रण फुहारे के रूप में वायुमंडल में चला जाता है और हमारे आसपास बैठे हुए इंसानों के संपर्क में आता है, जिसके कारण उन्हें ये डिजीज हो सकती है और हो जाती है। इसी कारण हम इसे ड्रॉपलेट्स डिजीज कहते हैं और इसे हम कॉमन कोल्ड के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं कि इसके साथ साथ चलने वाले लक्षण कौन कौन से होते हैं। तो जी हाँ, हेडेक, रनिंग नोज, आई पेन एंड कभी कभी तो फीवर भी आ जाता है पेशेंट को। तो ये थे सर्दी, जुकाम और खांसी के साथ होने वाले लक्षण। चलिए अब जान लेते हैं कि इसकी मेडिसिन क्या है, कैसे हम इसे ठीक कर सकते हैं। तो इस मेडिसिन का नाम है इन्फ्लुएंजिनम। जी हाँ, इन्फ्लुएंजिनम को हम प्रिवेंटिव मेडिसिन के रूप में उपयोग करते हैं। जिस पेशेंट को सर्दी होने का खतरा होता है या कभी कभी हमें ऐसे सिम्टम्स पहले ही अनुभव हो जाते हैं जिससे हम पता कर सकते हैं कि हमें सर्दी होने वाली है, तो एज अ प्रिवेंटिव मेडिसिन हम इन्फ्लुएंजिनम का यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण मेडिसिन है सर्दी के लक्षणों के आने की गुंजाइश को रोकने के लिए। और इस मेडिसिन की खासियत मैं आपको बता देती हूँ कि इसकी सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये इन्फ्लुएंजा वायरस इटसेल्फ से बनी हुई है, यानी ये इन्फ्लुएंजा वायरस से ही बनी हुई मेडिसिन है, स्वयं वायरस से बनी हुई, जो बहुत ही अच्छा रोल निभाती है वायरस के कारण होने वाली सर्दी, जुकाम और खांसी को रोकने के लिए। इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि जिस वायरस के कारण हमें सर्दी, खांसी और जुकाम होती है, ये उसी वायरस से बनी हुई मेडिसिन है और इसकी इसी खासियत की वजह से हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। ये मेडिसिन हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है और हमें कॉमन कोल्ड यानी सर्दी, खांसी, जुकाम से लड़ने की ताकत देती है। हम बहुत ही जल्दी सर्दी, खांसी, जुकाम से मुक्त हो जाते हैं। तो दर्शकों, अब हम बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। तो जी हाँ, इन्फ्लुएंजिनम को हम किस डोज में लेते हैं, आइए मैं आपको अब बताती हूँ। तो हम सबसे पहले इन्फ्लुएंजिनम को 200 पोटेंसी में प्रिस्क्राइब करते हैं पेशेंट्स को और इसे हम वीक में 3 दिन लगातार देते हैं। जी हाँ, अगर वीक में 3 दिन चुनने हैं तो आप सोमवार, मंगलवार और बुधवार को चुन सकते हैं। एक एक डोज इन तीनों दिनों में एक बार आपको दिन में खाना है। और अगर ये मेडिसिन आप अपने बच्चों को दे रहे हैं तो उन्हें वीक में एक बार एक डोज दे, यानी आप सोमवार सोमवार प्रत्येक दिन एक डोज दे सकते हैं, वीक में एक बार। ये मेडिसिन बूढ़े भी यूज कर सकते हैं, यानी बच्चे, बूढ़े, जवान और प्रेग्नेंट वुमन भी यूज कर सकती हैं एज अ प्रिवेंटिव मेडिसिन। कोई भी दिक्कत नहीं आएगी उन लोगों को। पर याद रहे, अगर आप अडल्ट हैं और 200 पोटेंसी में मेडिसिन ले रहे हैं तो आप वीक में 3 बार यानी सोमवार, मंगलवार और बुधवार को लेंगे। और अगर आप बूढ़े या बच्चे हैं तो वीक में एक बार एक डोज, यानी या तो सोमवार को फिक्स कर लीजिए और या तो आप रविवार रविवार फिक्स कर लीजिए। और प्रेग्नेंट वुमन भी वीक में एक बार ले सकती हैं। इस मेडिसिन को लेने से हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और पेशेंट को कॉमन कोल्ड यानी सर्दी, खांसी, जुकाम होने का खतरा कम हो जाता है या नहीं के बराबर होता है। अगर आपको मेरी बताई मेडिसिन अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।
और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले सारी मेडिसिन की नोटिफिकेशंस पाने के लिए। तब तक के लिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।